अस्सलाम वालेकुम माय यूट्यूब फैमिली। आज मैं आप लोगों के साथ चिकन की कलेजी बनाने की बिल्कुल डिफरेंट और यूनिक रेसिपी शेयर करूंगी। आपको बहुत मज़ा आएगा इस रेसिपी को बना के और खा के। आज तक आपने इस तरह से नहीं बनाई होगी। तो सबसे पहले मैंने पैन के अंदर पानी डाला है। इसकी मैंने कोई मेजरमेंट नहीं की और उसमें मैंने 1 टीस्पून नमक डाला है। साथ ही मैंने कलेजी इसमें डाल दी है और कलेजी डाल के हम इसको बॉयल करेंगे। बॉयल हमने बहुत ज़्यादा नहीं करना क्योंकि हमने इसको ओवर कुक नहीं करना। हल्का सा हमने इसमें कसर छोड़नी है। वो कसर हमने इसलिए छोड़नी है क्योंकि हम इसको आगे जाके भी कुक करेंगे तो ये फिर बहुत ज़्यादा गल जाएगी। फिर इतनी ज़्यादा गली हुई कलेजी अच्छी नहीं लगती, इसलिए हम इसको बहुत ज़्यादा कुक नहीं करेंगे। यहाँ पे मैंने इसको इतना ही बॉयल किया है कि इसके ऊपर जो झाग थी वो मैंने उतार दी है। और अब हम इसको पीसेस में कट करेंगे। आप जितने पीसेस इसके बनाना चाहें बना सकते हैं। तो मैं इसके छोटे छोटे पीसेस कट करूँगी। आप लोग देख सकते हैं कि ये अंदर से पूरी तरह नहीं पकी। और सबसे मज़े की बात कि आपका एचपी लेवल बढ़ाने के लिए, खून की कमी को पूरा करने के लिए सबसे ज़्यादा जो चीज़ इफ़ेक्टिव है वो ये मुर्गी की कलेजी है। आप इसको ज़रूर इस्तेमाल किया करें। कुछ लोगों को पसंद नहीं होती तो ये उन लोगों के लिए रेसिपी है। इंशाल्लाह जो नहीं खाता वो भी बहुत ज़्यादा खुशी से खाएगा इसको। 3 टेबलस्पून के करीब मैंने इसमें कुकिंग ऑयल ऐड किया है और साथ ही मैंने 1 टेबलस्पून इसमें लहसुन अदरक का पेस्ट डाला है। लहसुन अदरक के पेस्ट को 25 से 30 सेकंड के लिए फ्राई किया जाता है। इससे ज़्यादा अगर आप इसको फ्राई करेंगे तो ये जल जाएगा। तो इसको हम इतना ही फ्राई करेंगे कि इसका कच्चापन ख़त्म हो जाए, इसकी स्मेल ख़त्म हो जाए और ये लाइट सा गोल्डन कलर इसमें आ जाए। तो बस इतना ही हमने इसको फ्राई करना था। 25 से 30 सेकंड के बाद मैंने इसमें चॉप किया हुआ प्याज ऐड किया है। आप इसमें प्याज का पेस्ट भी ऐड कर सकते हैं, लेकिन मैंने फ़ाइन चॉप किया हुआ प्याज डाला है। यहाँ पे हमने प्याज को भी बहुत ज़्यादा कुक नहीं करना, हल्का सा हमने इसको सॉफ्ट करना है लहसुन के साथ। और फिर हमने जो कलेजी बॉयल करके रखी थी वो हम इसमें ऐड कर देंगे। तो प्याज के साथ इसका जो हम मसाला बनाएंगे उसकी वजह से बहुत ज़्यादा टेस्टी बनेगी। बिल्कुल इसका डिफरेंट तरीका है। और ये देखें आप, प्याज भी लाइट गोल्डन कलर में आ चुका है, सॉरी लाइट पिंक कलर में। उसके बाद मैंने इसमें कलेजी ऐड की है जो हमने बॉयल करके रखी थी। अब यहाँ पे हमने इसको इतना कुक करना है कि इसमें से जो ये ब्लड नज़र आ रहा है ये हमने अच्छे से इसको फ्राई कर लेना है प्याज और लहसुन के साथ। तो बहुत ज़्यादा टाइम नहीं लगेगा, जल्दी से ये कुक हो जाएगी। और उसके बाद फिर हम इसमें बाकी चीज़ें ऐड करेंगे। इसमें डायरेक्ट हम कोई भी मसाला ऐड नहीं करेंगे, जस्ट हमने बॉयल करते वक्त नमक ऐड किया था। और अब हम इसमें डालेंगे 3 टेबलस्पून सिरका। आप इसमें चिली सॉस, सोया सॉस वगैरह भी ऐड कर सकते हैं, लेकिन मैं इसको सिंपल तरीके से बना रही हूँ। बहुत यमी और टेस्टी हमारी ये कलेजी बनेगी। 3 टेबलस्पून सिरका डालने के बाद हम इसको थोड़ा सा फ्राई करेंगे। इसमें से स्मेल भी बिल्कुल ख़त्म हो जाएगी सिरका डालने की वजह से और ये मज़ीद कुक हो जाएगी। यहाँ मैंने 1 अंडे के अंदर 1 टीस्पून नमक, 1 टीस्पून चिली फ्लेक्स और हाफ़ टीस्पून हल्दी पाउडर ऐड किया। जस्ट 3 मसाले यहाँ पे जाएंगे। और साथ ही मैं इसमें एक बड़े साइज़ का लीमू ऐड कर रही हूँ, लीमू का रस। अगर आपके पास छोटे लीमू हैं तो फिर आपने 2 ऐड करने हैं। बहुत मज़े की बनेगी आपकी ये कलेजी अगर आप बिल्कुल इस तरह से बनाएंगे। अच्छे से आपने इनको बीट कर लेना है मसालों को इस अंडे के साथ। अंडे आप जितने ऐड करना चाहें ऐड कर सकते हैं, लेकिन मैं यहाँ पे इस कलेजी के हिसाब से 1 ही अंडा डाल रही हूँ। इसको हम कलेजी के अंदर ऐड करेंगे और थोड़ा सा हम इसको मिक्स कर लेंगे। इसकी जब आप लोग फाइनल लुक देखेंगे तो आपको मज़ा आने वाला है। इतनी ये ज़बरदस्त इसकी लुक आएगी। और आप इसको साइड डिश के तौर पे भी यूज़ कर सकते हैं। जिस तरह से आप इसको चाहें आप खा सकते हैं। रोटी के साथ आप इसको फ़ोर्क की मदद से भी अगर सर्व करेंगे तो ये बहुत अच्छी लगती है। उसके बाद मैं इसमें थोड़ा सा हरा धनिया स्प्रिंकल कर रही हूँ और साथ ही इसको हम मिक्स कर लेंगे। हल्का सा फ्लेम को यहाँ पे मैंने बंद कर दिया है। अब हम इसको डिश आउट करेंगे। और आप लोगों ने ये रेसिपी इससे पहले नहीं देखी होगी, आपने इस तरह से ज़रूर एक बार ट्राई करनी है। मेरी कोशिश होती है मैं आप लोगों के लिए शॉर्ट टाइम में यूनिक और डिफरेंट स्टाइल में कोई भी रेसिपी लेके आऊँ जो कि आप लोग ट्राई करें, आपको बहुत मज़ा आए। और बहुत ज़्यादा ये हमारी मज़ेदार कलेजी बन के तैयार हो चुकी है। आपने इसको ज़रूर ट्राई करना, मुझे फ़ीडबैक देना है कि आपको रेसिपी कैसी लगी। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। अल्लाह हाफ़िज़।